अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। मैं हाँ जिक्रिया, तुसी देखते पे हो जिक्रिया सही चैनल। दोस्तों अज का सीन कुछ इस तरह है कि अज ना साडे पिंड हुई काफ़ी बारिश, तो वक्फे ना रात की बारिश हो रही है, तो हुण सुबह हो चुकी है, तो काफ़ी ठंडा मौसम है, ठंडी ठंडी हवा चा रही। तो मैं आया हाँ अपने खेतों इत्थे देखन के गंदम की जिहड़ी फसल है वो तकरीबन गिर चुकी है काफ़ी हद तक। तो चलो देखने हैं कि कितनी को गंदम गिर चुकी है। चलो दोस्त दोस्त देखो, तुसी देख रहे हो दोस्तों, बारिश हुई रात की, काफ़ी बारिश हो रही है। पिछे गंदम गिरी हुई जी, गंदम ये रैपर च फिलहाल नहीं आएगी, तो इनू किसान दातरी दे नाल कट्टेगा, तो इनका जिहड़ा सिट्टा है इहदे च दाना जिहड़ा वो कमजोर रह जाएगा। ये देखो दोस्तों, काफ़ी गिर चुकी गंदम। रात पहलो हवा चलती रही, फिर बारिश हुई, उस तो बाद दोबारा फिर हवा जो चली, जिनी वजह तो ये गंदम गिरी है। अजकल बारिश की इतनी ज़रूरत नहीं है, लेकिन क्योंकि किसान अजकल कटाई कर रहे हैं, तो जिसकी वजह तो बारिश ज़रूरी नहीं है। अगे चलते हैं, हम देखने हैं कि अगे कितनी कोई गंदम गिरी हुई। इधर भी थोड़ी गंदम गिरी हुई। चलिए दोस्तों अगे चलने हैं, तो दिखाने हैं जी बारिश तो बाद खेतों का मंजर। इस वक्त 6:30 बजे का टाइम है, तो काफ़ी हवा ठंडी ठंडी हवा चलती पई है, तो बहुत ही प्यारा मंजर है। तो ऊपर देख सकते हो कि बादल हजे भी है नहीं, बारिश किसी वक्त भी हो सकती है, तकरीबन 1 साल तक तैयार हो जाएगा। हाँ दोस्तों, बहुत ही पुराना खंभा है। एक दफ़ा काफ़ी तेज आंधी आई थी, जिंदी वजह से गिर चुकिया, तो उस तो बाद सीधा ही नहीं किया, किसी ने टुट गया, कुछ लोग लै गए इतों पिंड के। ये खंभा बिजली का पुराने वक्तों में पहलों ये खंभे लग रहे थे, अजकल तो दूसरे खंभे आ गए ने सीमेंट वाले। जो साडा खूबसूरत डेरा, अंब का पौधा है, वो अगे 2 माल्टियां दे किन्नुआं दे पौधे ने, यह भी अंब का दरख्त है जी। लीमू का पौधा, अगे आ गई जी शशम का पौधा, शशम का दरख्त। आ साडे मरबे जी टूटा खंभा, आ शरीं का दरख्त। पानी के कतरे, बारिश के कतरे इस वक्त
ਅੰਬ ਦੇ ਪੱਤਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਏ ਹੋਏ। ਦੋਸਤੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਹਵਾ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਬੜੀ ਠੰਡੀ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਹਵਾ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੀ ਹਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੁਬਾਹ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ, 7:40 ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਤੇ ਠੰਡੀ ਹਵਾ ਚੱਲਦੀ ਪਈ। ਆ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਗੰਦਮ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਪੱਕ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤੇ ਪਰਸੋਂ ਤੱਕ ਇਹਦੀ ਕਟਾਈ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਰੈਪਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਅਸੀਂ ਕਟਾਈ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਬੰਨਿਆਂ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਕੱਟ ਲਈ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਰੈਪਰ ਫੇਰ ਦਾਂਗੇ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਦਾਤਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲੋਂ ਥੋੜੀ ਕੱਟ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਰੈਪਰ ਚਲਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ। ਰੈਪਰ ਤਕਰੀਬਨ 1 ਏਕੜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਗੰਦਮ ਉਹ 15 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਟ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭਰੀਆਂ ਬਣਾ ਲਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਤੇ ਜਿੰਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥ੍ਰੈਸ਼ਰ ਵਗੈਰਾ ਲਗਾ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਟਾਈ ਤਕਰੀਬਨ ਜ਼ੋਰੋ ਸ਼ੋਰ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤੇ ਕੱਲ ਵੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਈ, ਜਿਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਗੰਦਮ ਦੀ ਕਟਾਈ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਰੁਕੀ ਹੋਈ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਮੌਸਮ ਸਾਫ਼ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਗੰਦਮ ਦੀ ਕਟਾਈ ਦੁਬਾਰਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤੇ 1 ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਥ੍ਰੈਸ਼ਰ ਵਗੈਰਾ ਲਗਾ ਕੇ ਗੰਦਮ ਘਰ ਲੈ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਆੜੂ ਦਾ ਪੌਦਾ, ਛੋਟੇ ਆੜੂ ਲੱਗੇ ਹੋਏ, ਕੱਚੇ ਆੜੂ ਨੇ ਜੀ, ਫਿਲਹਾਲ ਕੋੜੇ ਨੇ। 1 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜੇ ਬੜੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਾਲ ਰੰਗ ਦੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਦਰਮਿਆਨ ਝਾੜੂ ਦਾ ਪੌਦਾ, ਇਹ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹਦੇ ਹੈ ਅੰਬ ਦਾ ਦਰਖਤ, नीचे गुलाब का पौधा, साथ ही अमरूद का पौधा, अमरूद का पौधा, पिछे परिंदे तुसी सुन सकते हो, परिंदे बोलते पे। आ बारिश का पानी खड़ा है खाले दे विच। पिंड च भी काफ़ी गलियां भर चुकियां बारिश की वजह तो, ते खाले ते नालियां की वजह तो जिहड़ा पानी वो फसलों नूं पहुंच चुकिया। लेकिन अजकल पानी की जरूरत कोई नहीं है फसलों नूं। अज तो 15 दिन बाद फसलों नूं पानी की जरूरत होएगी। जदों कपास नूं काश्त किया जाएगा उदों पानी की जरूरत होएगी। फिलहाल गंदम क्योंकि पक चुकी है तो इनू कटना है, तो जिस वजह तो पानी की जरूरत नहीं है। हमजा आ कादी खेत है? चरी बीजी। ये जी चरी बीजी हुई है, मेरे दोस्त का खेत है। आ पिछे भी मेरे दोस्त के है ने गंदम ते आ उन्होंने चरी बीजी हुई है। ते ये जानवरों का चारा है। वो अगे जई है, वो जई है। वो पिछे खजूर है, खजूर फिलहाल नहीं लगियां हुई, ते खजूर का दरखत है। आ देखो हमजा काला तू कटिया जी, बस इनू रैपर फिरना लिया। वो पिछे गाड़ी जा रही, बारिश पै गई नहीं तो आज ही खा गई। मेरे दोस्त कह रहे हैं कि बारिश पै गई नहीं तो अज ही इंदा तकरीबन इनू रैपर फेर देना सी, ते कल तक ये भरियां वगैरह बन के तकरीबन परसों तक इनकी थ्रैशर लग जानी सी। बारिश की वजह तो काम रुकिया है। आ देखो बदल, परसों दे काफ़ी बदल आ रहे सी, जिंदी वजह तो ना बारिश कदी हो रही, पहले तो रिमझिम हो रही सी, लेकिन रात काफ़ी तेज बारिश हुई। बदल तुसी देख सकते हो। बारिश दोबारा काफ़ी तेज़ हो रही है, जिसकी वजह तो साढ़े कपड़े बहुत भीग रहे हैं, तो असीं जा रहे हैं घर नूं। तो दोस्तों उम्मीद करना कि तुहानूं ये वीडियो जरूर पसंद आई होएगी। तो मजीद अच्छी वीडियो वास्ते तुसीं मेरे चैनल नूं लाइक सबसक्राइब ते शेयर जरूर करना है।